सब्सक्राइब कीजिए इंडियन स्क्वाड चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रमोद यादव। स्वागत करता हूं आपका इंडियन स्क्वाड चैनल के एक फ्रेश एपिसोड में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत दुनिया के उन चुनिंदा देशों में आता है जिसके पास दुनिया की सबसे ताकतवर सेना है। तो आज के एपिसोड में हम आपको इंडियन आर्मी द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले 5 सबसे खतरनाक असॉल्ट राइफल के बारे में बताएंगे। तो चलिए जानते हैं टॉप 5 डेडलीस्ट असॉल्ट राइफल यूज्ड बाय इंडियन आर्मी। IWI Tabor TAR-21 ये एक 5.56 × 45 mm इजरायली मेड स्टैंडर्ड स्पेशल फोर्स असॉल्ट राइफल है जिसे इंडियन आर्मी की पैरा SF यूनिट इस्तेमाल करती है। बात करें इस असॉल्ट राइफल की स्पेसिफिकेशन की तो इस असॉल्ट राइफल का वेट 3.27 kg है और लेंथ 720 mm है और ये एक गैस ऑपरेटेड असॉल्ट राइफल है और इसकी इफेक्टिव फायरिंग रेंज 550 मीटर है। AKM ये एक 7.62 × 39 mm सोवियत यूनियन द्वारा विकसित एक असॉल्ट राइफल है जिसे इंडियन आर्मी की पैरा SF, NSG कमांडो, घातक कमांडो, गरुड़ कमांडो और BSF द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। बात करें इस असॉल्ट राइफल की स्पेसिफिकेशन की तो इस असॉल्ट राइफल का वेट 3.80 kg है, लेंथ 880 mm है और इफेक्टिव फायर रेंज 350 मीटर है और ये असॉल्ट राइफल 1 मिनट में 600 राउंड फायर करने में सक्षम है। M4 कार्बाइन ये एक 5.56 × 45 mm असॉल्ट राइफल है जिसे यूनाइटेड स्टेट द्वारा विकसित किया गया है और इस असॉल्ट राइफल को इंडियन आर्मी की पैरा SF यूनिट और घातक कमांडो द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। बात करें स्पेसिफिकेशन की तो इस असॉल्ट राइफल का वेट 3.40 kg है, लेंथ 756 mm है और इफेक्टिव फायर रेंज 500 मीटर है और इसी के साथ ही ये असॉल्ट राइफल 1 मिनट में 700 से 900 राउंड फायर करने में सक्षम है। AK-103 ये एक 7.62 × 39 mm रशियन मेड असॉल्ट राइफल है जिसका इस्तेमाल इंडियन आर्मी, पैरामिलिट्री फोर्सेस, NSG कमांडो और घातक कमांडो द्वारा किया जाता है। बात करें इस असॉल्ट राइफल की स्पेसिफिकेशन की तो इस असॉल्ट राइफल का वेट 3.6 kg है, लेंथ 943 mm है और ये एक गैस ऑपरेटेड असॉल्ट राइफल है जिसकी इफेक्टिव फायरिंग रेंज 500 मीटर है और ये असॉल्ट राइफल 1 मिनट में 600 राउंड फायर करने में सक्षम है। एक्सकैलिबर राइफल ये एक 5.56 × 45 mm भारत द्वारा विकसित असॉल्ट राइफल है जिसे इंसास असॉल्ट राइफल से रिप्लेस किया गया है। बात करें इस असॉल्ट राइफल की स्पेसिफिकेशन की तो इस असॉल्ट राइफल का वेट 4.3 kg है, लेंथ 895 mm है और ये भी एक गैस ऑपरेटेड असॉल्ट राइफल है जिसकी इफेक्टिव फायरिंग रेंज 450 मीटर है और ये असॉल्ट राइफल 1 मिनट में 700 राउंड फायर करने में सक्षम है। तो ये थी इंडियन आर्मी द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली 5 सबसे खतरनाक असॉल्ट राइफल। तो चलिए आज के एपिसोड के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। अगर इस वीडियो के प्रति कोई सुझाव या सजेशन है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन लिखना ना भूलें।